हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपकी यूट्यूब फैमिली के अंदर। तो रेलवे ने निकाली 1.30 लाख भर्तियां। जी हां, इनके फॉर्म भरने भी स्टार्ट हो चुके हैं। अब आपका इंतजार है वो खत्म हो चुका है। और पीयूष गोयल जी ने भी कह दिया कि देखो कर दिया आज वादा मैंने पूरा। पीयूष गोयल जी ने सच में अपना वादा है वो पूरा कर दिया। आवेदन की जो आरंभ तिथि है वो भी आपको बताने वाला हूँ। योग्यता रहने वाली है 12वीं पास और ITI पास। यदि आपने 12वीं पास की है तो बहुत अच्छी बात है। यदि आपने सिर्फ और सिर्फ ITI पास की है तो भी आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तो देख लीजिए, इसके अंदर उम्र रहने वाली है 18 से 38 साल रहने वाली है। सैलरी भी भरपूर मिलेगी। देख लीजिए, मैं आपको प्रॉपर तरीके से पूरी वैकेंसी के बारे में बता देता हूं, कब से इसकी जो आवेदन की आरंभ तिथि शुरू हो जाएगी और कब से आप अपने जो आवेदन है वो कर पाएंगे और किस तरीके से आपको आवेदन करना है और क्या कुछ क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए। और साथ में आपको पता चल जाएगा आपकी एप्लीकेशन फीस है जो कितनी रहने वाली है। तो चलिए अब अपने आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की तरफ। उस नोटिफिकेशन की तरफ बढ़ते हैं और वहां पे अपने देख लेते हैं आवेदन की तिथि और सारी की सारी डिटेल देख लेते हैं। रेलवे ने बहुत बड़ी खुशखबरी निकाल दी है। सभी कैंडिडेट का जो इंतजार है वो खत्म हो चुका है। सब्सक्राइब कीजिएगा चैनल और पास वाली बेल आइकन प्रेस कीजिएगा लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देख लीजिएगा, रेलवे के लिए आ चुकी है ये वैकेंसी पूरी आपके सामने। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। इसके अंदर आपको क्लर्क, अकाउंटेंट, गार्ड स्टेशन मास्टर 1.30 लाख की जॉब है, पूरी नई आई है। और यहाँ पे अभी देख सकते हो 13 फरवरी 2019 आपके सामने इसके सामने डिटेल भी दी हुई है। देख लेते हैं इसके बारे में क्या कुछ रहने वाला। देखिएगा, इंपॉर्टेंट तिथि यानी आवेदन की जो आरंभ तिथि है वो 28 फरवरी को 28 तारीख से हमारे 28 फरवरी 2019 से हमारे आवेदन होने शुरू हो जाएंगे। और आवेदन की जो अंतिम तिथि रहने वाली है मार्च 2019 है, यानी मार्च 2019 से पहले आपको अपने आवेदन कर लेने हैं। तो देखिए, जो परीक्षा तिथि रहने वाली है, परीक्षा ये बहुत जल्दी करवाने वाले हैं। मई 2019 के अंदर परीक्षा इसकी करवा देंगे। मई महीने के अंदर आपकी परीक्षाएं स्टार्ट हो जाएगी। तो जल्दी से अपनी जो तैयारियां अच्छे तरीके से कवर अप कर लो। और आप सभी के लिए आपकी खुशखबरी में बता देते हैं, आपके इस यूट्यूब फैमिली के ऊपर आपको रेलवे की पूरी क्या करवाई जाएगी, तैयारी करवाई जाएगी। प्रत्येक सब्जेक्ट आपको अच्छे तरीके से यहाँ पे पढ़ाया जाएगा और जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं रेलवे के रिगार्डिंग वो सारे के सारे आपको क्वेश्चन करवाए जाएंगे। इसलिए मैं अभी बोल रहा हूँ कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और पास वाला बेल आइकन प्रेस कर लो, क्योंकि रेलवे के अंदर आने वाले जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो सारे के सारे आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे। तो अभी देख लेते हैं, अपने फीस की बात कर लेते हैं। देखिएगा, जनरल और ओबीसी कैंडिडेट के लिए 500 रुपए की फीस रहने वाली है। और SC और ST या फिर जो भी जनरल और OBC की जो महिला है उसकी फीस रहने वाली है 250 रहने वाली है। जो लोग विकलांग है या एक्स सर्विसमैन है या अल्पसंख्यक के अंदर आते हैं उनकी 250 रुपए फीस रहने वाली है। आवेदन शुल्क ऑनलाइन जमा करना है। देखिए, आवेदन जो शुल्क है हमें उसी तरीके से करना है। क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या नेट बैंकिंग किसी भी तरीके से आप अपना जो आवेदन शुल्क है उसे प्रॉपर तरीके से भर पाओगे। अभी अपने देख लेते हैं जॉब लोकेशन क्या होगी। देखिए, सभी राज्यों में इसकी जॉब लोकेशन रहने वाली है, मतलब कोई जॉब लोकेशन का कोई भी झंझट नहीं रहने वाला। अभी अपने बात कर लेते हैं एज लिमिट की बात कर लेते हैं। देखिए, आपके सामने आ चुकी है आयु सीमा 1 जुलाई 2017 तक आपकी होनी चाहिए। देख लीजिएगा, सामान्य वर्ग 18 से 33 वर्ष तक है। OBC वर्ग 18 से 36 वर्ष तक। SC और ST वर्ग है वो 18 से 38 वर्ष तक रखी गई है। देखिए, आयु भी आपको फुल मिली है, यानी 18 वर्ष से लेकर 38 वर्ष के बीच आप जो भी कैंडिडेट आ रहे हैं वो सारे के सारे फॉर्म फिल कर सकते हैं। आयु में छूट के लिए नोटिफिकेशन देखिए, यदि देखिए इसमें कुछ लोगों को आयु की छूट भी दी गई है, उसके बारे में आपको प्रॉपर तरीके से बता दूंगा। देख लीजिए, अभी अपने आगे बढ़ लेते हैं। ये हमारा टोटल तरीके से हमारे जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आया था ये हमारे सामने आ चुके हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी NTPC, इसके एक टोटल ये वैकेंसी है जो हमारी कितनी रहने वाली है 1,30,000 वैकेंसी रहने वाली है। देख लीजिए, इसके सामने आपके सामने के सारा का सारा पूरा जो नोटिफिकेशन ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको अभी अच्छी तरीके से दिखाई दे रहा है। तो देखिए स्टूडेंट, मैं आपको बता देता हूँ जो एग्जाम परीक्षा है उसकी योग्यता और वो सारी डिटेल आपको बता देता हूँ। पद का नाम क्या, देखिए पद का नाम है क्लर्क है, जूनियर अकाउंटेंट है, स्टेशनर मास्टर है, पैरामेडिकल स्टाफ और गनमैन हेल्पर व अन्य पद है इसके अंदर। देख लीजिएगा, अभी आगे बढ़ लेते हैं। अपने यहाँ पे क्या दिया, कुल जो वैकेंसी है वो 1,30,000 पद है। 7वीं वेतन आयोग के अनुसार जो वेतन है उसके अनुसार 7वीं वेतन आयोग के अनुसार है। योग्यता इसने मांगी है, देखिए क्वालिफिकेशन आपके सामने दी हुई है। 12वीं पास होना चाहिए या फिर ग्रेजुएट पास हो। ग्रेजुएट हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो 12वीं होगा तो भी वो फॉर्म भर पाएगा। यदि आपने 12वीं भी नहीं की है तो आपके पास, यदि आपने ITI की है, ITI पास कोई भी कैंडिडेट है वो इस फॉर्म को फिल कर सकता है। अभी देख लेते हैं आवेदन प्रक्रिया, देख लेते हैं किस तरीके से आप अपना आवेदन कर सकते हो। आवेदन ऑनलाइन फॉर्म को बॉक्स में ऑनलाइन फॉर्म पर लिंक करके फॉर्म को मार्च 2019 तक अवश्य भरें। दी हाँ, मार्च 2019 तक आपको ये फॉर्म पूरी तरीके से प्रॉपर तरीके से फिल कर देना है, क्योंकि मार्च इसकी लास्ट डेट रहने वाली है। अभी आपको बता देते हैं चयन प्रक्रिया किस तरीके से रहने वाली है। आवेदन का चयन ऑनलाइन परीक्षा, शारीरिक परीक्षा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पर होगा। उसके लिए आपको एक अलग से वीडियो प्रोवाइड हो जाएगी। आवश्यक डॉक्यूमेंट है जो आपके लिए अपलोड करने हैं, आवश्यक डॉक्यूमेंट आप साथ में लेकर जाइएगा जहां से भी आप अपना फॉर्म फिल करवा रहे हो। एक तो स्कैन फोटोग्राफ होनी चाहिए जो 15 से 40 KB के बीच में साइज उसका होना चाहिए।
चाहिए और स्कैन हस्ताक्षर यानी आपके जो सिग्नेचर है उसकी फोटो होने चाहिए, उसकी जो इमेज साइज है वो भी 15 से 40 केबी के बीच में होने चाहिए। अभी 3 नंबर पे बढ़ते हैं स्कैन SC ST कॉपी, केवल SC ST आवेदन के लिए 50 से 100 केबी की ये साइज फाइल होनी चाहिए, देख लेते हैं। और एग्जाम पैटर्न किस तरीके से रहने वाला है, 1% गलत होने पर नेगेटिव मार्किंग है वो 1/3 मार्क्स काटे जाएंगे, देख लीजिए 1/3 नेगेटिव मार्किंग भी आपकी रहने वाली है। तो इस तरीके से यहाँ पे हमारे सामने दिए हुए अप्लाई ऑनलाइन दिए और रजिस्ट्रेशन ये सारे के सारे लिंक दिए हुए हैं जो आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा। और आपके लिए नोटिफिकेशन ये खुशखबरी मैंने आपको पहले भी बता दी है, रेलवे के रिगार्डिंग रहने वाले हैं, जो भी सब्जेक्ट रहने वाले उन सभी की तैयारी अच्छे तरीके से करवाई जाएगी और बढ़िया टीचर से करवाई जाएगी। इस रेलवे के लिए हम पूरा पूरा क्या करने वाले हैं, कोर्स लॉन्च करने वाले हैं। तो सभी स्टूडेंट से अभी से रिक्वेस्ट है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पास वाली बेल आइकन प्रेस कर दो। ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और आपका एक अच्छा सा कमेंट जरूर पास कर देना ताकि हमें भी ये मोटिवेशन मिलता रहे। बाकी अपने मिलते हैं नेक्स्ट नोटिफिकेशन के साथ। सभी बोल दो जय हिंद जय भारत।